हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल सीतू पटेल टिप्स फॉर वुमेन। और फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे सूखी खांसी के घरेलू इलाज की। फ्रेंड्स, सूखी खांसी कई बार आपको बहुत ज़्यादा परेशान करती है। फ्रेंड्स, खांसी दो प्रकार की होती है, एक तो सूखी खांसी होती है और एक बलगम वाली खांसी होती है। सूखी खांसी का इलाज काफ़ी मुश्किल होता है, यानी कि बलगम वाली खांसी तो जब कफ आप निकल जाता है आपका तो वो ठीक हो जाती है, लेकिन सूखी खांसी कई बार इतनी ज़्यादा देर तक आपको परेशान करती है कि आप उसे रोक नहीं पाते। तो फ्रेंड्स, इसका हम बहुत ही आसान और अच्छा उपाय आपको बताने जा रहे हैं। गाजर का बहुत ही अच्छा प्रयोग हम आपको बताएंगे, जिससे आपकी जो सूखी खांसी उसमें आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। फ्रेंड्स, गाजर का रस आपको लेना है। गाजर का रस आप ले लीजिए, 310 ग्राम आप गाजर का रस ले लीजिए। उसके साथ आपको पालक का रस लेना है। पालक की जो साग होती है उसका रस आपको लेना है 125 ग्राम, और इनको मिलाकर पीस लीजिए। पीसने के बाद इसका आपको सेवन करना है। जब आप इसको खाते हैं, इसको पीते हैं, तो आपकी जो श्वास नली है उसकी अगर सूजन है, अगर उसमें कोई बैक्टीरिया की वजह से उसमें सूजन हो गई है, तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। साथ ही आपका गला खुल जाएगा और आपकी जो सूखी खांसी है उसमें आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही आसान और घरेलू उपाय है और कारगर नुस्खा है। इसको आप ज़रूर आजमाइए और इसके बाद हमें कमेंट बॉक्स में इसके रिजल्ट ज़रूर बताइए। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी, और ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही चैनल और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल के आइकन को जरूर ऑन कर लें, ताकि जब भी हम न्यू वीडियो आपके लिए लेकर आएँ तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख पाएँ। और फ्रेंड्स, ये सब बिल्कुल फ्री है।